हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि हम रात को नींद में खर्राटे क्यों लेते हैं? चलिए दोस्तों, मैं बताता हूँ आपको। दोस्तों, रात को सोते वक्त हमें अधिक ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है और इस ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सोते वक्त अधिक ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन रास्ते में कुछ अवरोध होने के कारण हमें सांस लेने में परेशानी होती है और हम खर्राटे आने लगते हैं। ये एक तरह की बीमारी है दोस्तों। ये बीमारी मोटापा होने के कारण या नाक या मुंह में सूजन आने के कारण हो सकती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।